हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों यहाँ पे जो आप एस्कॉन कंपनी का रेडियो देख सकते हैं, पिछले वीडियो में मैंने इसी रेडियो को रिपेयर किया था जिसमें ये बिल्कुल डेड कंडीशन में था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने इस रेडियो को रिपेयर कर लिया उसके बाद मैंने इसको चेक करना चाहा, बट इसमें हमें एक प्रॉब्लम दिखा जो मुझे पर्सनली अच्छा नहीं लगा और ये शायद ही किसी को अच्छा लगे। मैं आपको प्रॉब्लम दिखाता हूँ। जैसे हम यूएसबी को पैनल को ऑन करते हैं और ये ऑक्स मोड पे है और यहाँ पे आप देखेंगे कि एक बीप जैसा एक हमिंग आ रहा है। तो ये जो हमिंग है आपको जब सॉन्ग भी प्ले आप करेंगे और लो साउंड में आप सॉन्ग को सुनते हो वहाँ पे ये बीप आपको सुनाई देगा। तो ये बीप आखिर आता क्यों है और इसको किस प्रकार से हम सॉल्व करेंगे वो हम आपको दिखाएंगे। तो आइए इसको हम फटाफट से खोलते हैं और इसका कनेक्शन क्या होता है, सही होता है लेकिन उस कनेक्शन को कहाँ पे करना है वो नहीं कर पाते हैं, इसी वजह से ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो आइए हम इसको खोलते हैं और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे मैंने इस रेडियो को खोल लिया है और सबसे पहले तो प्रॉब्लम ये क्रिएट यहाँ से होता है कि इस पैनल में जो ऑडियो इनपुट होता है इसका ग्राउंड और पावर सप्लाई का ग्राउंड दोनों एक साथ जो है दे दिया जाता है। जैसे यहाँ पे हमारा बैटरी लगा हुआ है तो इसका ग्राउंड और ऑडियो इनपुट का ग्राउंड दोनों इसी बोर्ड से जाता है। तो कभी कभी क्या होता है कि ऑडियो इनपुट के जगह पे जो है ये ग्राउंड चला जाता है, उसके वजह से भी ऐसा हमिंग आता है। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या करूँगा कि जो कनेक्टर लगा हुआ है ऑडियो इनपुट का, पहले मैं इसको यहाँ से रिमूव करके देखूँगा। अगर रिमूव करने के बाद अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जा रहा है तो यहाँ पे हम ग्राउंड वाले को कट कर देंगे। लेकिन अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ पावर सप्लाई वाले को लगा दिया है और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे चेक करूँगा कि ये बीप का साउंड अभी है या चला गया। तो देखिए ये बीप का साउंड अभी भी इसमें आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हमारा ऑडियो इनपुट हो रहा है यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। तो प्रॉब्लम जो हमारा हो रहा है ये सप्लाई से ही हो रहा है। मैं इसको भी निकाल कर देखता हूँ, हो सकता है कि रेडियो में ही ऐसा प्रॉब्लम हो। तो देखिए जो पावर सप्लाई है इसको निकालने के बाद ये हमारा साउंड गैप हो जाता है। तो यहाँ पे जो हमारा पावर सप्लाई इस मॉड्यूल में आ रहा है गलत जगह से आ रहा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि सप्लाई इसका हमें कहाँ से देना है। तो यहाँ पे मैं रेडियो को ऑफ कर लेता हूँ और इस प्लेट को मैं खोल लूँगा ताकि अंदर इसका जो कनेक्शन है मैं आप लोगों को अच्छे से दिखा सकूँ। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि इस पैनल का जो पावर सप्लाई है ये कहाँ से आ रहा है। देखिए ये हमारा वायर आ रहा है और एक ये आ रहा है। मैं इसको यहाँ पे निकाल लेता हूँ। देखिए ये पावर सप्लाई का जो ग्राउंड है ये पोटेंशियोमीटर के पास से आ रहा है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे आ रहा है पोटेंशियोमीटर के पास से। तो जो प्लस वाला वायर है ये तो पोटेंशियोमीटर से नहीं आएगा, ये स्विच के थ्रू आएगा। तो उसको तो हम अभी वैसे ही रहने देंगे और जो माइनस वाला वायर है इसको हम यहाँ से हटा लेंगे। यहाँ से मैंने हटा लिया है और इसका कनेक्शन हमें कहाँ करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो रेडियो का जो प्लेट है इस पे एक पावर सप्लाई के सेक्शन में एक कैपेसिटर लगा होगा। यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है, उसको हम ट्रैक करेंगे कि वो कैपेसिटर हमारा कौन सा है। तो प्लस सप्लाई हमारा जो बैटरी से यहाँ पे आता है और माइनस यहाँ पे आता है। तो हमारा जो कैपेसिटर होना चाहिए इसी के आसपास में होना चाहिए। तो ये वाले जो कैपेसिटर आप देख सकते हैं ये वाला कैपेसिटर पावर सप्लाई के सेक्शन में लगा हुआ है और ये दूसरा वाला जो कैपेसिटर है ये हमारा स्पीकर के आउटपुट वाले सेक्शन में लगा होता है। जैसे देखिए ये जो हमारा प्रिंट है और इस प्रिंट के बाद जो कैपेसिटर का पिन आ रहा है ये स्पीकर में चला जाता है और यहाँ पे इस कैपेसिटर का प्लस वाला पॉइंट ये हो जाता है और माइनस वाला पॉइंट ये हो जाता है। तो इस कैपेसिटर के माइनस वाले पॉइंट पे हम इसका कनेक्शन करके देखेंगे यहाँ पे, ठीक है।
यहाँ पे मैंने कर लिया है। उसके बाद हम इस रेडियो को ऑन करके देखते हैं कि जो हमारा साउंड आ रहा था वो अभी भी आ रहा है या वो रिमूव हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कि अब जो हमारा हमिंग था पहले वाला वो ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये ऑन हो चुका है और ये ऑक्स मोड पे भी है और यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई नॉइस नहीं है। और पहले जो आ रहा था वो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं इसको ऑन ही कर लेता हूँ और मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले मैं यहाँ से हटा लेता हूँ, ठीक है। और पहले जो वायर हमारा कनेक्ट था यहाँ पे था, इस पोटेंशियोमीटर के ग्राउंड वाले पे। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा हमिंग आ रहा है और इसी वायर को मैं यहाँ पे लगाता हूँ तो ये हमिंग नहीं आएगा और इस मॉड्यूल में सप्लाई भी आ जाएगा। देखिए इसमें सप्लाई भी आ चुका है और इसमें हमिंग किसी भी प्रकार का नहीं है। मैं आपको ऑडियो इनपुट का जो ये कनेक्टर होता है उसको भी मैं लगा के दिखा देता हूँ। आप ऐसा ना कहें कि आपने ऑडियो इनपुट का जो कनेक्शन है इसको हटा रखा है। मैं इसको भी लगा देता हूँ। यहाँ पे मैंने पहले ही इसको हटा दिया था। तो ये अभी हमारा ऑक्स मोड पे है। देखिए ये अभी ऑक्स मोड पे है, फिर भी हमारे यहाँ पे सप्लाई है क्योंकि सप्लाई का वायर मैंने यहाँ से हटा दिया है। क्योंकि इसका जो ग्राउंड है दोस्तों, यहाँ पे ग्राउंड मिल रहा है। ऑडियो इनपुट में जो एक ग्राउंड होता है उसके जरिए इसको सप्लाई मिल रहा है, इस वजह से यहाँ पे ये ऑन है। तो यहाँ पे अभी ऑन कंडीशन में जो थोड़ा सा भी इसमें साउंड आप सुन रहे हैं तो इसको मैं कैपेसिटर के पास में लगाऊंगा, इस पावर सप्लाई वाले वायर को। तो ये जितना भी नॉइस है ये हमारा रिमूव हो जाएगा। आप यहाँ पे ध्यान से सुनेंगे, इसमें हल्का सा भी हमिंग आ रहा है। और जैसे ही इस वायर को मैं यहाँ पे कैपेसिटर वाले पे कनेक्ट करूंगा, ये जितना भी नॉइस आ रहा है हल्का सा वो भी रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे ये रिमूव हो जा रहा है। और इसी वायर को अगर हम इस पोटेंशियोमीटर के ग्राउंड वाले पे कनेक्ट करते हैं तो इसमें देखिए कि कितना बड़ा हमिंग आ रहा है। देखिए हमिंग आ रहा है। इसको हटाकर मैं यहाँ पे लगा दूंगा, ठीक है। आप इसको यहाँ पे लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे मैंने किस प्रकार से इसमें जो नॉइस आ रहा था उसको मैंने रिमूव किया है। एक बार मैं आपको बता देता हूँ। इस मॉड्यूल का जो पावर सप्लाई था इस पोटेंशियोमीटर के ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दिया गया था, जो कि कनेक्शन इसका सही था। लेकिन ये भी ग्राउंड होता है, लेकिन ये जगह गलत था क्योंकि पावर सप्लाई इसको प्योर डीसी मिलना चाहिए, जो कि यहाँ से नहीं मिल पा रहा था। इसी वजह से हमिंग आ रहा था। तो आपको क्या करना है कि इसका जो ग्राउंड है आपको यहाँ से हटा के इस बोर्ड पे जो मेन कैपेसिटर होगा पावर सप्लाई के सेक्शन में उसके ग्राउंड वाले पे लगा देना है। तो फिर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया दोस्तों कि आपको जो है कनेक्शन कहाँ पे करना है। तो इस प्रकार से अगर आप कनेक्शन करते हो तो आपके रेडियो में हमिंग हो या नॉइस हो या बीप का साउंड हो वो गायब हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।